Hello students, I hope you all are fit and fine and doing very well in your studies. Dear students, let's start our today's EVS class. In our last video, we had already discussed about photosynthesis. In this video, we are going to discuss about insectivorous plants and different animals on the basis of their eating habits. So let's start our today's EVS class. So let's start our today's EVS class, and today we are going to learn about insectivorous plants and food for animals. So let's begin our class. So students, in last video we had already discussed about that green plants, they make their own food by the process of photosynthesis. This process takes place in the presence of water, carbon dioxide, sunlight and chlorophyll. So I hope the process of photosynthesis is clear to you. So students, let's start our today's topic, that is insectivorous plants. So insectivorous plants means ऐसे plants जो insect को खाते हैं. So ये insect को खाते हैं. So इन्हें हम कार्निवोरस प्लांट्स भी कहते हैं. सो कार्निवोरस प्लांट्स इसलिए कहते हैं कि अगर इंसेक्टिवोरस प्लांट्स इंसेक्ट को खाते हैं, इट मीन्स दे आर ईटिंग फ्लैश ऑफ इंसेक्ट्स. सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड कार्निवोरस प्लांट्स. द प्लांट विच ईट इंसेक्ट आर कॉल्ड इंसेक्टिवोरस प्लांट. तो ऐसे प्लांट्स जो इंसेक्ट को खाते हैं उन्हें हम इंसेक्टिवोरस प्लांट्स कहते हैं, और इनको हम कार्निवोरस प्लांट्स भी कहते हैं बिकॉज दे आर ईटिंग फ्लैश ऑफ इंसेक्ट्स. दैट्स वाई दे आर कॉल्ड कार्निवोरस प्लांट्स. कार्निवोरस का मतलब ही होता है फ्लैश ईटर्स. नाउ लेट्स टॉक अबाउट एग्जाम्पल. द वीनस फ्लाईट्रैप, पीचो प्लांट, butterwort and sundew are few example of insectivorous plant. So you can see just picture which is given on the screen. Different type of insectivorous plant is given on the screen. So dear students, just go through picture and watch clearly. So we have Venus flytrap, peacher plant, butterwort and sundew are few example of insectivorous plant. These plants eat insect to fulfill their need of nitrogen as they grow in nitrogen deficient soil. Now question is that why they are eating insect? They are eating insect because they are compensating nitrogen inside them. ये प्लांट ऐसे सॉइल में ग्रो करते हैं जिस सॉइल में नाइट्रोजन की कमी होती है, और आपको पता ही है कि नाइट्रोजन इज़ वन ऑफ द एसेंशियल न्यूट्रिएंट फॉर द ग्रोथ ऑफ द प्लांट. तो प्लांट्स को ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है. नाइट्रोजन बहुत ही एसेंशियल न्यूट्रिएंट होता है जो प्लांट को चाहिए. अब इंसेक्टिवोरस प्लांट्स ऐसे सॉइल में ग्रो करते हैं जिस सॉइल में नाइट्रोजन की कमी होती है. अब नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये प्लांट्स इंसेक्ट को खाते हैं. दे हैव स्पेशल स्ट्रक्चर टू ट्रैप इंसेक्ट. अब ये जो इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं इनकी बॉडी में, यानी इस प्लांट्स के पास एक स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर होता है जिसके हेल्प से ये इंसेक्ट को ट्रैप करते हैं. ट्रैप मीन्स पकड़ना, कैच करना. तो ये इंसेक्ट को कैच करते हैं एंड नाउ दे ईट दैम. So now it is clear to you that those plant which eat insect we call them insectivorous plant. And why they eat insect? They eat insect because they grow in nitrogen deficient soil. That's why they need nitrogen. So that's why they eat insect and fulfill nitrogen inside them. So now student, we are going to learn about some of insectivorous plant. So first we will read about Venus flytrap. Now just see the picture which is given on the screen. This is the picture of Venus flytrap. So Venus flytrap eat insect with the help of its jaw-like leaves. So just see the picture of leaves of the Venus flytrap. Just see that how it is. So its leaves are just like jaw. अब ये jaw क्या होता है? तो jaw means
each of the upper and lower bony structure that forming frame of mouth and containing teeth. तो आप अपने टीथ वाले या फिर माउथ वाले पोर्शन को देखिए। तो हमारा माउथ कैसा है, इट मीन्स टू जॉज आर देयर, एक ऊपर है और एक लोअर नीचे है। तो जो ऊपर है उसको क्या बोलते हैं, अपर जॉ, और जो नीचे है उसको क्या बोलते हैं, लोअर जॉ, और बीच में क्या है, टीथ है। सो नाउ इसी तरीके का जॉ टाइप स्ट्रक्चर होता है किसका, वेनस फ्लाई ट्रैप के लीव्स का। सो व्हेन एन इंसेक्ट सिट ऑन इट्स लीव द लीव्स क्लोज्ड एंड ट्रैप द इंसेक्ट। अब जैसे ही कोई इंसेक्ट आता है और इस लीव्स के ऊपर बैठता है तो क्या होता है, वेनस फ्लाई ट्रैप इट क्लोजेज इट्स लीव। तो लीव क्या हो जाती है, बंद हो जाती है, और इंसेक्ट क्या होते हैं, दे जस्ट ट्रैप इनसाइड द लीव्स। द इंसेक्ट इज देन डाइजेस्टेड बाय द डाइजेस्टिव जूसेस प्रेजेंट इन द लीव्स। तो आपको याद है हमने जब पढ़ा था डाइजेस्टिव सिस्टम, तो पढ़ा था कि हमारे स्टोमक में डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं जो फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। इसी तरीके से वेनस फ्लाई ट्रैप की जो लीव्स होती हैं उनमें भी डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, और जैसे ही इंसेक्ट इसके अंदर ट्रैप हो जाते हैं तो वो लीव्स क्लोज हो जाती है और उसमें डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं, जिनकी वजह से वो जो इंसेक्ट होता है वो कम्प्लीटली क्या हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है। सो नाउ इन दिस वे वेनस फ्लाई ट्रैप इट डाइजेस्टेड इंसेक्ट्स। सो नाउ स्टूडेंट्स, our next type of insectivorous plant is pitcher plant. So you can just see the picture which is given on the screen. So let's observe the structure of pitcher plant. ये देखो ज़रा, ये pitcher plant देखने में कैसे दिखाई पड़ते हैं। So they are just like a container. pitcher का मतलब होता है pot, container, और ये कैसे दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल they are looking like a jug type structure. तो जैसे हम जग में वाटर स्टोर करते हैं ना, बिल्कुल ये कुछ उसी तरीके का हमें स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। सो लेट्स talk about them or read about them. Let's read about them. A pitcher plant has a pitcher-like leaves with a lid on them. तो ये जो pitcher plant होते हैं, इनके जो leaves होते हैं ये बिल्कुल pitcher की तरह होते हैं। अब ये pitcher क्या होता है, तो pitcher is a jug-like structure and it consists of lid also. इस pitcher के ऊपर lid भी होता है, यानी cover होता है। Now, the cavity of these leaves is filled with nectar-like secretion that attract insects into them. अब ये जो pitcher type जो leaves हैं, इनके अंदर पूरा space होता है. So there is a cavity and that cavity is already filled with nectar-like secretion that attract insects into them. अब ये जो cavity है pitcher प्लांट के अंदर, जो ये कैविटी होती है, मतलब ये जो पिक्चर टाइप जो लीव्स होते हैं, इनके अंदर जो कैविटी होती है, उस कैविटी में नेक्टर लाइक सिक्रेशन होता है। मतलब नेक्टर क्या होता है आपको पता ही है, नेक्टर इज़ अ स्वीट जूस दैट इज़ प्रेजेंट इनसाइड फ्लावर्स एंड बिकॉज ऑफ दैट बटरफ्लाइज सिट ऑन देम एंड सक दैट जूसेस। तो समथिंग लाइक नेक्टर, मतलब नेक्टर की तरह सिक्रेशन होता है इन पिचर लीव्स के अंदर भी, एंड बिकॉज ऑफ दैट सिक्रेशन इंसेक्ट अट्रैक्ट्स एंड दे सिट इनसाइड दैट पिचर लीव्स एंड दे ट्रैप इनसाइड दैम। तो वो जो सिक्रेशन होता है इन लीव्स के अंदर, उसकी वजह से इंसेक्ट्स क्या करते हैं, अट्रैक्ट होते हैं और वो इस पिचर टाइप स्ट्रक्चर में क्या हो जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं। सो वंस द इंसेक्ट गेट इनटू द कैविटी द लिड गेट क्लोज्ड एंड द इंसेक्ट इज ट्रैप्ड इनटू इट। सो स्टूडेंट्स, अब जो ये नेक्टर की वजह से इंसेक्ट अट्रैक्ट होते हैं और एक बार जब इस कैविटी में आ जाते हैं, इस कैविटी में आते हैं, तो फिर दोबारा से वो वापस नहीं जा पाते हैं, क्योंकि एक बार जैसे ही वो कैविटी के अंदर आए, लिड जो होती है, जो पिचर
प्लांट में जो लीव्स का स्ट्रक्चर होता है कैसा होता है, वो पीचर टाइप होता है और उसके ऊपर कवर भी होता है। तो जैसे ही इंसेक्ट इस कैविटी के अंदर आते हैं, जो लिड होती है वो क्लोज्ड हो जाती है, मतलब क्लोज्ड हो जाती है यानी बंद हो जाती है, और इंसेक्ट क्या होते हैं, इस कैविटी के अंदर ट्रैप हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। द इंसेक्ट इज देन डाइजेस्टेड इन द लीव्स and by the help of digestive juices which is present inside the pitcher, insects they digested inside it, and in this way pitcher plant they eat insects. So I hope this pitcher plant is clear to you. So students, just look at the picture. This is the picture of डोडर प्लांट। अब ये डोडर प्लांट क्या होते हैं? सो डोडर इज़ अ प्लांट दैट कैन नॉट प्रोड्यूस इट्स फूड। डोडर ऐसे प्लांट हैं जो अपना फूड नहीं बना पाते हैं, दे कैन नॉट कैपेबल टू प्रोड्यूस देयर ओन फूड। हमने पढ़ा था कि जो ग्रीन लीव्स होते हैं दे प्रिपेयर देयर ओन फूड बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। अब डोडर देखो, डोडर का कलर तुम्हें ग्रीन दिखाई दे रहा है? नहीं, ये जो थ्रेड टाइप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जो किसी प्लांट के ऊपर पूरी तरह से फैला हुआ है, ये येलो येलो जो तुम्हें ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जो ग्रीन प्लांट के ऊपर पूरी तरह से फैला हुआ है, तो ये येलो येलो जो दिखाई दे रहा है तुम्हें थ्रेड टाइप का स्ट्रक्चर जो पूरे प्लांट पे फैला हुआ है, ये इस प्लांट को हम डोडर प्लांट कहते हैं। अब देखो ये ग्रीन तो नहीं है, इट मीन्स दैट इट लैक्स क्लोरोफिल, इसके अंदर क्लोरोफिल नहीं है और इसलिए ये क्या अपना फूड खुद नहीं प्रिपेयर कर सकता है। दैट्स वाई इट ग्रो ऑन अदर प्लांट टू ऑब्टेन फूड एंड वाटर। इसलिए ये दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करता है ताकि ये उस प्लांट से फूड और वाटर ऑब्टेन कर सके, ले सके। तो ऐसे प्लांट्स जो अपना खाना खुद नहीं बना पाते हैं, ऐसे प्लांट्स जो अपना फूड खुद नहीं प्रिपेयर कर पाते हैं और दूसरे प्लांट पे डिपेंड करते हैं, दूसरे प्लांट से डिराइव करते हैं अपना फूड और वाटर, ऐसे प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? पैरासिटिक प्लांट। सो डोडर इज अ पैरासिटिक प्लांट, इट कैन नॉट प्रोड्यूस इट्स ओन फूड, दैट्स वाई it grow on other plant to obtain food and water. So such plant we call parasitic plant. Now students, it is clear to you that plants they make their own food by the process of animals, and in this way they get their food. It means that plants are producer because they are producing food, they are making food by themselves. But what about animals? Animals cannot make their own food. Animals जो होते हैं वो अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं. They depend for food on plants and other animals. तो जो एनिमल होते हैं वो अपने फूड के लिए प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं और दूसरे एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं. Hence they are called consumer. तो एनिमल्स क्या हो जाएंगे? एनिमल्स कंज्यूमर हो जाएंगे क्योंकि वो फूड कंज्यूम करते हैं, वो प्लांट से अपना फूड कंज्यूम करते हैं, वो दूसरे एनिमल से अपना फूड कंज्यूम करते हैं. मतलब उनको फूड चाहिए, प्लांट से फूड चाहिए, उनको दूसरे एनिमल से फूड चाहिए. इट मीन्स दे आर कंज्यूमिंग फूड फ्रॉम अदर एनिमल्स एंड प्लांट्स. सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड कंज्यूमर. On the basis of their food habits, animal can be divided into 3 categories. अब देखो एनिमल्स डिफरेंट तरह के एनिमल हैं और उनकी खाने की हैबिट्स भी अलग अलग होती हैं. So on the basis of their eating habits, we can classify them into 3 categories. So we have herbivores, carnivores and omnivores. So let's talk about classification of animals based on what they eat. So we have herbivore, carnivore and omnivore. और herbivore उन एनिमल्स को कहते हैं जो सिर्फ प्लांट्स या प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं. एनिमल्स दैट ईट ओनली प्लांट वी कॉल देम herbivore, like cow, horse, elephant, giraffe. All they are known as herbivore animal because they used to eat only plants. Next type we have carnivore. So carnivore are those animals or that animals which used to eat flesh or meat of other animals.
So like dog, cat, lion, tiger, snake, all these are carnivorous animal. Third category we have omnivore. तो omnivore are those animals which used to eat both, जो दोनों खाते हो, फ्लैश भी खाते हो और प्लांट भी खाते हो. तो ऐसे एनिमल को हम क्या बोलेंगे? omnivore. Example we have bear, dog, and what about us? Human being is also an omnivore because human being also eat plant as well as flesh of animals. We used to eat both meat and vegetable. तो ह्यूमन बींग खुद भी क्या है? ऑमनीवोर है. सो दिस इज द क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल ऑन द बेसिस दैट व्हाट दे ईट. सो लेट्स रीड अबाउट one by one. So now student, it is clear to you that different animals eat different kind of food. So let's see that. First we have plant eating animals. So plant eating animals are called herbivore. Animals that feed only on plant are known as herbivores. तो ऐसे animals जो plant खाते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? herbivore. For example, cow, buffalo, deer, giraffe, all these are example of plant eating animals. They are herbivores. Next we have flesh eating animals. So flesh eating animals are called carnivores, and it means that animals that feed on flesh of other animals are called carnivores. For example, lion, tiger, wolf, etc. So those animals which used to eat flesh or those animals which feed on flesh, we call them flesh eating animals, or they are called carnivores. Example we have lion, tiger, wolf, etc. And next we have omnivores. So omnivores means animals which used to eat both. Animals that feed on both plant and flesh of other animals are called omnivores. Example we have bear, human, etc. So this is the classification of animals on the basis what they eat. And now it is clear that different type of animal eat different type of food. Let's see the picture and tell me, this is the picture of which animal? This is the picture of bear. So bear is which type of animal? Bear is omnivore because bear feeds on both plants as well as animal. So that's why bear is an example of omnivore animal. So now it is clear to you that animal food habits, plant eating, flesh eating, both plant and flesh eating. So you have to draw this classification in your EVS copy. तो आप अपने EVS copy में ये classification draw कर लीजिएगा. So student, one more category we have and we call them scavengers. So scavengers are those animals that feed on dead animals. तो ऐसे एनिमल्स जो डेड एनिमल्स को खाते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्कैवेंजर्स. सो स्कैवेंजर्स दे डू नॉट हंट फॉर प्रे लाइक कार्निवोर. तो प्रे का मतलब होता है शिकार. अब देखो कार्निवोर एनिमल्स भी फ्लैश खाते हैं. हमने पढ़ा था कि कार्निवोर ऐसे एनिमल्स होते हैं जो एनिमल्स के फ्लैश को खाते हैं. अब कार्निवोर एनिमल्स जो होते हैं वो शिकारी होते हैं, उन्हें हम शिकारी कहते हैं. लॉयन, टाइगर, दे जस्ट हंट देयर प्रेज. मतलब ये कि वो शिकार करते हैं, उन्हें हम शिकारी एनिमल कहते हैं. इट मीन्स दे आर प्रीडेटर्स बिकॉज दे यूज टू हंट देयर प्रे एंड ईट देम. वो शिकार करते हैं, एनिमल्स का शिकार करते हैं और फिर उनको खाते हैं. बट इन केस ऑफ स्कैवेंजर्स दे आर नॉट हंट फॉर प्रे. ये शिकार नहीं करते हैं. स्कैवेंजर्स आर नॉट प्रेडेटर्स. ये शिकारी एनिमल्स नहीं होते हैं. ये नेचर में जो डेड बॉडीज़ होती हैं, जो यहाँ वहाँ डेड बॉडीज़ पड़ी होती हैं, ये उनको खाते हैं. ये मरे हुए एनिमल्स को खाते हैं. सो रियली स्कैवेंजर्स दे आर हेल्प इन क्लीनिंग आवर इन्वायरमेंट. जो स्कैवेंजर्स होते हैं वो इन्वायरमेंट को क्लीन करते हैं. जो डेड बॉडीज़ यहाँ वहाँ इन्वायरमेंट में पड़ी होती है उनको ये खाते हैं
और हमारे इन्वायरमेंट को क्लीन करते हैं। सोचो अगर स्कैवेंजर्स नहीं होते तो हमारे लैंड पे जगह जगह डेड बॉडी पड़ी होती। सो स्कैवेंजर्स दे आर प्लेइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन क्लीनिंग आवर इन्वायरमेंट। ये हमारी इन्वायरमेंट को साफ रखते हैं और जो डेड बॉडीज़ होती हैं ये उनको खा के इन्वायरमेंट को साफ रखते हैं। तो अब आप लोग जान गए कि स्कैवेंजर्स आर दोज एनिमल दैट फीड ऑन डेड एनिमल्स। ये शिकार नहीं करते हैं, ये शिकारी एनिमल्स नहीं होते हैं। तो प्रे का मतलब शिकार होता है। ये कौन से एनिमल्स को खाते हैं? जो एनिमल्स मरे हुए होते हैं, जो एनिमल्स डेड होते हैं, स्कैवेंजर्स उन्हें खाते हैं। अब हमारे पास एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल वी हैव वल्चर, हेना। सो all these picture, vulture, jackal, so all these are the picture of scavengers. So you can see that this is vulture, and vulture is also example of scavengers animal. So now students, today we have read about insectivorous plant and food for animals. I hope these topics are clear to you. So students, let's see the picture how scavengers animal, they are eating dead body of other animals and cleaning our environment. So I hope you understand what is the importance of scavengers. Scavengers play a very important role in cleaning our environment because they feed on dead bodies and make our environment clean. Now student, that's all for today's class. Next topic we will discuss in our next video. So students, just go through chapter and read it at least 2 times. This is your homework. जितना ज़्यादा आप चैप्टर की रीडिंग करेंगे उतना ज़्यादा आपको टॉपिक्स क्लियर होंगे. So, if you have any doubt regarding any topic, you just call me or you can also write in group. Learn all the definitions which is given in your book in this chapter and just write in your EVS copy. Draw the picture of herbivore animal, carnivore animal, omnivore animal and scavengers. At least one picture you have to draw and you have to write about them. And after completing your work, you have to send me in group. So students, main thing is that reading is very, very important. So please keep on smiling and stay home, stay healthy. Use mask and sanitizer and keep yourself free from infection. So that's all for today's class. Thanks for watching this video.